This is Sayyed Muhammad Hassanada from mathhimath.com. Let's start with question number 8 and second part of exercise number 1.1. The statement of this question is, actually we are given a relationship and we have to prove that secant h square x is equal to 1 minus tan h square x. So yahan hamare paas left hand side secant h square x hai, right hand side jo hai ye 1 minus tan h square x hai. So hum right hand side se shuru hote hain. Right hand side hamare paas jo tan hai, tan ko hum sin over cos ki form mein likh lete hain. So tan actually sin over cos hota hai ye, so ye hamare paas aa gaya 1 minus sin a square x over cos a square x. अब यहाँ पे ये जो sin और cos इन दोनों के formulas हम यहाँ पे लगा देते हैं, apply कर देते हैं. Sin का formula, sin यानी h of x का formula जो है ये होता है e raise power x minus e raise power minus x over 2. तो क्योंकि ये इसके ऊपर square है इसलिए दोनों के ऊपर square आ जाएगा. इसी तरह से cos a square x का formula जो है, यानी cos of cos h x का formula ये है e raise power x प्लस e raise power minus x over 2. अब क्योंकि इसके ऊपर square है इसलिए यहाँ भी ये इन दोनों पे square आ जाएगा. अब ये 2 square इसके भी denominator में है, यहाँ भी denominator में है, तो ये cancel out हो जाएंगे. तो बाकी हमारे पास बचा 1 minus e raise power x minus e raise power minus x का square over e raise power x plus e raise power minus x का square. ये हमारे पास बाकी बच गया. अब यहाँ पे हमने इस कैल्शियम लिया, ये इरिस पर x प्लस इरिस पर माइनस x का स्केयर इस 1 के साथ आके यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा. तो ये आ जाएगा इरिस पर x प्लस इरिस पर माइनस x का स्केयर माइनस इरिस पर x माइनस इरिस पर माइनस x का स्केयर ओवर इरिस पर x प्लस इरिस पर माइनस x होल स्केयर. अब हम इस स्केयर को ओपन कर लेते हैं. यहाँ पे आएगा जी a प्लस b होल स्केयर का फॉर्मूला, यहाँ आएगा a माइनस b होल स्केयर का. और दोनों फार्मूला कुछ इस तरह से होती हैं कि a plus b whole square is equal to a square plus b square plus 2ab और a minus b whole square is equal to a square plus b square minus 2ab. यानी यहाँ पे माइनस वाले में माइनस 2ab आएगा और प्लस वाले में प्लस 2ab आएगा. तो चलें आप क्वेश्चन की तरफ चलते हैं. उन्हीं फार्मूला से इसको इनको हमने ओपन किया, ये हमारे पास आ जाएगा e raise power x का स्केयर यानी a का स्केयर फिर b का स्केयर प्लस 2ab. ये आ जाएगा a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर माइनस 2ab ओवर, ये हमारे पास आ जाएगा e raise power x प्लस e raise power minus x होल स्क्वायर. अब नेक्स्ट स्टेप में ये e raise power 2x आ जाएगा, e raise power minus 2x आ जाएगा, यहाँ पे प्लस 2 इनटू ये आ जाएगा e raise power x इनटू e raise power minus x. ये यहाँ पे इस तरह से आ गया. यहाँ पे इसके साथ माइनस e raise power 2x plus e raise power minus 2x minus 2 into e raise power x into e raise power minus x over e raise power x plus e raise power minus x का whole square इसी तरह से आ गया. अब यहाँ पे हम इन brackets को open कर देते हैं तो होगा कुछ इस तरह से कि ये आ गया e raise power 2x plus e raise power minus 2x plus 2 e raise power x और e raise power minus x. यहाँ पे ये माइनस इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा माइनस e raise power 2x, ये माइनस इस प्लस के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा माइनस e raise power minus 2x, ये माइनस इस माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा प्लस 2 e raise power x e raise power minus x. अब ये प्लस e raise power 2x माइनस e raise power 2x से कैंसिल आउट हो गया, प्लस e raise power minus 2x माइनस e raise power minus 2x से मल्टीप्लाई सॉरी कैंसिल आउट हो गया. तो बाकी हमारे पास बचा यहाँ पे 2 e raise power x e raise power minus x और 2 e raise power x e raise power minus x, ये आ जाएगा 4 e raise power x e raise power minus x. अब इन दोनों को हमने सॉल्व किया तो ये हमारे पास आ गया जी ये देखें यहाँ पे बेसिस एक जैसी होती हैं तो पावर्स एड अप हो जाती हैं. तो ये हमारे पास आ जाएगा e raise power x minus x, तो ये x minus x 0 आ गया, so e raise power 0 is equal to 1 होता है. तो ये हमारे पास आ गया, so यहाँ पे 4 into 1, तो ये हमारे पास finally 4 over e raise power x plus e raise power minus x का square आ गया.
अब अगर आप देखें तो इसको हम स्केयर होल स्केयर की फॉर्म में लिखें तो ये हमारे पास आता है 2 ओवर इरिस पर एक्स प्लस इरिस पर माइनस एक्स होल स्केयर। अच्छा अब यहाँ पे अगर आप देखें, अगर कॉस का फॉर्मूला हम देखें तो कॉस एच ऑफ एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, कॉस एच ऑफ एक्स का फॉर्मूला ये होता है कि इरिस पर एक्स प्लस इरिस पर माइनस एक्स ओवर 2। तो हमारे पास जो क्वेश्चन में सिचुएशन है ये इसके बिल्कुल उलट है, यानी ये आ रहा है 2 ओवर इरिस पर एक्स प्लस इरिस पर माइनस एक्स, यहाँ है इरिस पर एक्स प्लस इरिस पर माइनस एक्स ओवर 2। तो वहां पे क्वेश्चन में हमारे पास इसका बिल्कुल उलट आ रहा है, यानी ये बेसिकली 1 ओवर कॉस है। तो 1 ओवर कॉस का ये मतलब है कि ये है यानी 1 ओवर कॉस इज इक्वल टू सेकंड होता है, तो क्योंकि अब इसका स्केयर है इसलिए हम इसको लिख सकते हैं सेकंड ए स्केयर एक्स। तो इस तरह से हमने प्रूव कर दिया कि लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड। इसके साथ ही ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अगर आपके इस पे कोई कंफ्यूजन है तो आप हमसे कॉन्टेक्ट करें, हमारा यूट्यूब चैनल अवेलेबल है, आप उसे सब्सक्राइब करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोज और अपडेट्स आपको मिलती रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग मैथ।